इस तरीके की खांसी को हम यदि बात करें, व्यक्ति जितनी बार भी खांसता है तो उसके मुंह के अंदर से लिक्विड यानी तरल पदार्थ निकलता है, गाढ़ा, जिसे बलगम कहा जाता है। ये खांसी एक तरह से देखा जाए तो उसको ठीक करने के लिए डॉक्टर्स बहुत सारे तरीके के टॉनिक और बहुत सारी चीजें देते हैं, लेकिन ये होती क्यों है इसके बारे में कोई नहीं सोचता। सबसे पहले मैं जानना चाहूंगा ये तर खांसी आखिर होती क्या है, इसका दुष्परिणाम और इसके लक्षण क्या क्या होते हैं? देखिए, तर खांसी होने का एक कारण नहीं, इसके और 10 कारण है। अच्छा। यदि आप चिकनाहट खा रहे हैं और ठंडा पानी पी रहे हैं, आपकी तर खांसी होगी। जी। यदि आपने मूंगफली खाई है और मूंगफली खाने के आधे घंटे के अंदर आप प्यास लगी है, पानी पी जाते हैं, ठंडा पानी, खांसी होगी। जी। आपने कोई भी तली हुई चीज़ खाई है और साथ में ठंडा पानी पी रहे, तर खांसी होगी। कारण कोई भी हो तो तर खांसी जो है जी। ये अपनी लापरवाही से होती है। कभी भी चिकनाहट खाने के बाद 2 घंटे तक पानी पीना चाहिए। जी। और 2 घंटे बाद भी गर्म पानी, उसमें भी सिंधा या काला नमक मिला के। जी। और गड़गड़ पानी पीना, जैसे गर्म दूध चुस्का लेके पीते ऐसे पीना पानी, सिप सिप करके घूंट घूंट से। हाँ, जी। तो नुकसान नहीं करता। गड़गड़ जब पीते तो नुकसान करता है। जी। अब ये खांसी जो है यदि फेफड़ों में और सांस की नाली में रुक जाए तो इससे दमा, टीबी, बहुत से रोगों को निमंत्रण मिल जाता है। और हमारा शरीर चलता ही नहीं तीन चीज़ों से, बात, पित्त और कफ से। बात, पित्त, कफ यदि तीनों बराबर हैं तो कोई नुकसान नहीं है, परंतु जब कम ज़्यादा हो जाती है कोई चीज़ तो हमें चारपाई पे एड़िए रखने के लिए मजबूर होना पड़ता है। अब इस तर खांसी को समाप्त करने के लिए हमारे पास एक नहीं सैकड़ों दवाइयाँ हैं, परंतु अब टीवी के माध्यम से जो दवाई मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो अकेला आंवला और शहद भी ठीक कर देते हैं, बाकी इसके साथ 8-10 दवाइयाँ और बनानी पड़ती हैं। टेम्परेरी रिलीफ के लिए तो आप आंवले को कूट करके पाउडर बना लें और इसको शहद में मिला के चाटते रहें, आपकी तर खांसी आस्ते आस्ते समाप्त होगी। और यदि आप हरड़, भेड़ा, आंवला, छोटी पीपल, सौंठ, दालचीनी, बड़ी इलायची, ये चीज़ें मिला के कूट के पीस के और इसमें सिंधा या काला नमक मिला के चूर्ण बनाते हैं, 3 ग्राम यानी चाय वाला आधा चमच और 2 चम्मच शहद में मिला के सुबह और शाम इसकी 2 खुराकें लेनी पड़ेगी, ज़्यादा बर्दाश्त नहीं होता। और ऊपर से हल्का गर्म पानी पी लें। तो इस तर खांसी को ऐसे काटता है जैसे कूड़े करकट के ढेर को माचिस की तिल्ली जला के समाप्त करती है। परंतु खान पान में ध्यान देना। अब आपको गेहूँ बिल्कुल नहीं लेनी, इसमें चना, सोयाबीन, बाजरा, मूंग, मोठ, चुलाई, सिंघाड़ा, ये अनाज लेने हैं। और 50 ग्राम इसमें भून के अजवाइन, 100 ग्राम भून के तिल और 100 ग्राम भून के अलसी मिलानी आटे में। अभी आटा जो आपने दरदरा पसाना है, ज़्यादा बारीक नहीं करना और आटे को छानना नहीं। जितनी आपको भूखा उतना आटा लेके सख्त गूंद करके खुले पानी में रख दें। इतने में आपने दाल सब्जी जो भी बनानी है, खानी आपने बना लें, परंतु इसको कुकर में नहीं बनाना, अमोनिया के बर्तन में नहीं बनाना, या मिट्टी का बर्तन हो तो सोने पे सुहागा, नहीं तो फिर आप तांबे का, पीतल का कलेदार ले लें। यदि इसकी सुविधा नहीं है तो आप स्टील का ले लें और खुले मुंह वाला लेना। उसमें पानी ज़्यादा डालना। दाल बनानी है, यदि आपके पास 30 ग्राम दाल है तो उसमें 1.5 लीटर पानी डालना और धीमी आंच पे इतना उबालना कि दाल ज़्यादा गाढ़ी ना हो, पतली रहे, सूख की बनती। और दाल जो भी आपने खानी है और छिलके वाली खानी, दालों में दाल है आपको मूंग की, मोठ की, मलका की, मसूर की, ये दालें ले लेनी। उर्द, राजमा, सफेद चना, इनसे हाथ नहीं लगाना। काला चना भी आप इसमें ले सकते हैं। काला चना भी इस चीज़ को खत्म करने के लिए रामबाण। अब जब आपने दाल या सब्जी पकानी तो उसमें काला नमक या सिंधा नमक डालें और हल्दी और कोई चीज़ नहीं डालनी। और मिर्च के लिए आपने काली मिर्च या सफेद मिर्च डालनी है, जो हरी मिर्च, लाल मिर्च डालते हैं ये बिल्कुल नहीं डालनी। तो आपका तर खांसी ऐसे समाप्त होगी जैसे कूड़े करकट के ढेर को माचिस की तिल्ली जला के समाप्त करती है। 1 हफ्ते से ज़्यादा टाइम लगना चाहिए, आपकी साल पुरानी होगी ना। अब खाना खाते समय आपको 2 गिलास पानी पीना है। उसका तरीका है कि 2-4 ग्रास खाना खाया फिर 2 घूंट पानी पिया, परंतु जो आपने आटा पहले सख्त गूंद के पानी में खुले में रखा था उसको दाल सब्जी बनने के बाद निकाले, वो बिल्कुल आटा आपका मुलायम हो गया, जो कण थे टूट गए। अब इसकी जो आपने रोटी बनानी है, बाजरे की रोटी के समान बनेगी, गेहूं की रोटी से थोड़ी मोटी और मक्की की रोटी से थोड़ी पतली। जब रोटी आपकी अच्छी तरह सीख जाए तो नीचे उतार करके थाली में डाल के उसके ऊपर दाल सब्जी जो भी आपने बनाई उसको डाल दें। 10 मिनट तक विश्राम करें। 10 मिनट के बाद उसको जैसे सूप होता है ऐसे पीने का भी बनाएं। अब इसमें चाहे सूप की शक्ल में पिए, चाहे ग्राइयाँ खाएं, 2-4 ग्रास खाने के बाद 2 घूंट पानी पीना अति आवश्यक है। और पानी का टेम्परेचर जिसको आपने पीना उसका 15 से 18 डिग्री होना चाहिए। उसमें लहसुन, प्याज, अदरक का रस डाल दो और जो लहसुन, प्याज, अदरक का रस निकाल के कचरा बचा उसको दाल में मिला के खा लो। अब दाल में, सब्जी में जो भी आपने बनाई उसमें काली मिर्च, सौंठ, दालचीनी, बड़ी इलायची, जीरा, अजवाइन और सौंफ, ये 5 चीज़ें कूट के पीस के पाउडर बना के रख लें। जब भी खाना खाने लगे तो इसका चुटकी भर डालना, ऐसे शौक नहीं लगाना। तो आपकी तर खांसी ऐसे समाप्त होगी जैसे कूड़े करकट के ढेर को माचिस की तिल्ली जला के समाप्त करती है। जी। तो दर्शकों, ये जो नुस्खा आपको बताया गया है वास्तव